हमने इसके ऊपर पीयू किया था। अगर आप देखेंगे तो इट्स एक्चुअली जस्ट वन सिंगल पीस। यहाँ पे हमने कहीं जॉइन नहीं दिया सो दैट बाद में कोई क्रैक्स ना आए। एंड वी यूज्ड हेडलेस नेल्स और उसको बहुत बारीकी में कहीं कहीं पे लगा दिया गया था। अगर आप इसको भी देखेंगे, इसकी भी पूरी क्लैडिंग में बहुत कम नेल्स लगाई थी। एंड व्हाट यू नीड टू डू इज़, जब आप इसके ऊपर एक कोट डाल देते हैं तो थोड़े टाइम तक आप उसको रहने दीजिए, सो दैट अगर कोई भी नेल्स या कुछ का एक्सपोजर आना होगा वो तो आ जाता है। सो जस्ट टू इंश्योर कि वो ना आए, जस्ट गिव इट अ कपल ऑफ डेज ऑफ गैप and then do the final coat so that you get a seamless finish.